Hi friends, welcome. Today we are going to start learning English step by step. This is an introduction video. So we have to remember that everything takes time and so does learning. Har cheez seekhne ke liye waqt to lagta hi hai. You may find courses that help you learn fast, but often the basics are missing because they assume that you know the basics. So isliye ye jo course hai jo online aapko bahut sare mil jayenge. ठीक है, जो आपको जल्दी से सिखा सकते हैं, लेकिन कई बार उसमें बेसिक्स निकाल लिए जाते हैं क्योंकि वो अज्यूम करते हैं कि आपको बेसिक्स ऑलरेडी पता है. तो इसलिए हमने ये जो कोर्स बनाया वो बेसिक्स इंक्लूड करके बनाया. ठीक है, वी वांट यू टू लर्न व्हाट यू लर्न ग्रेजुअली एंड इन द बेस्ट वे पॉसिबल. बाय द वे, इफ यू आर अमंग दोस हू हैव गिवन अप ऑन एवर लर्निंग टू स्पीक एंड राइट वेल, रीकंसिडर. क्या आपने उम्मीद छोड़ दी है इंग्लिश सीखने की? रिलैक्स, सीखो, हिम्मत मत हारो. Start with us today and you will never think the same again. We will learn English in a way that is not complicated and won't make you give up. I know that grammar is really boring. Grammar to bahut boring hai and we want you to learn English without the boring part. Well, maybe a little bit of boring. Thoda to bore hona hi padta hai jab kuch seekhna hai. That's it. So, here's to learning, learning right and shining bright. Let's begin. So, in this video, let's get introduced to the language. In order to make it easy and light, our videos will only be 10 minutes long. 10 minutes is a time span everyone can spare, but it can make a world of difference as time passes by. Okay, 10 minute hi aapko nikalne hain. Jab bhi aapke paas waqt hai, sirf 10 minute. Okay, to aap subscribe kijiye taki aap videos miss na kare. Okay, now what is language? Language is a means of communication. Language se hi hum ek dusre se vartalap kar pate hain, ki nahi? Ya to likh ke ya to bol ke. To kitne languages hai hamare desh mein? हमारे देश में ही कुछ 780 लैंग्वेजेस है और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने 22 लैंग्वेजेस को शेड्यूल किया है. ठीक है, लेकिन द मोस्ट कॉमनली यूज लैंग्वेजेस आर स्टिल हिंदी एंड इंग्लिश. ओके, ये इससे इंग्लिश या हिंदी को हम कोई स्टेटस नहीं दे रहे, लेकिन ये एक फैक्ट है कि इंग्लिश एंड हिंदी आर कॉमनली यूज. एंड व्हेन इट कम्स टू एजुकेशन, जब बच्चे स्कूल पढ़ने जाते हैं तो ज्यादातर सारे सब्जेक्ट्स इंग्लिश में ही होते हैं ना, और हमारे स्टूडेंट्स, हमारे बच्चे सब दे डिजायर टू बिकम डॉक्टर्स एंड इंजीनियर्स, पायलट्स एंड बिजनेसमैन, और ये सब फील्ड में इंग्लिश इज प्रोमिनेंटली यूज्ड. और अगर आपको जब कोई कॉन्सेप्ट समझ नहीं आ रहा है और आपको सीखना था, आप क्या करते हैं, यूट्यूब में जाके सर्च करते हैं. और कई बार यूट्यूब में बहुत अच्छे अच्छे प्रोफेसर आके सिखाते हैं, जिनकी इंटरनेशनल प्रोफेसर, लेकिन उनकी वीडियो आपको समझ नहीं आता, अगर आपको इंग्लिश नहीं आती तो आप नहीं समझ पाएंगे, है कि नहीं? सो यू नीड टू नो इंग्लिश टू अंडरस्टैंड कॉन्सेप्ट्स. ओके, सो व्हाई शुड यू लर्न इंग्लिश? English is a language that is widely spoken. बहुत हर जगह बोला जाता है and 50 countries के ऊपर countries में ये official language है. लेकिन इससे क्या फर्क पड़ता है? Does it matter? Yes, it does. अगर आपने देखा होगा कि globalization हर जगह बढ़ रही, मतलब globalization का मतलब क्या है? अभी countries तो है हम लोग अलग अलग, लेकिन we are all in a way united. तो more and more people are looking for opportunities to work abroad because बाहर काम करने से पैसा भी ज्यादा मिलता है ना. तो वी आर लिविंग इन टाइम्स वेयर यू कैन वर्क अब्रॉड फ्रॉम होम, है ना. घर से बैठ के आप बाहर कोई भी कंपनी के लिए काम कर सकते हैं, जैसे मैं भी करती हूँ. मैं एक मैगजीन के लिए लिखती हूँ जो कनाडा में बेस्ड है. कहाँ से? अपने घर के कम्फर्ट से बैठ के आई एम राइटिंग, राइट? तो योर एबिलिटी टू रीच एनी कॉर्नर ऑफ द वर्ल्ड इज वेयर? इन योर हैंड्स, योर मोबाइल डिवाइस, योर लैपटॉप, योर टैब. बट वॉट इज द कॉमन फैक्टर हियर? English is the common factor. Why in globalization? What is the common factor? English. Okay, because if it wasn't necessary, you know, I too would have skipped learning English. Okay, but frankly speaking, had I not learned English, I would not have had the opportunities that I have today. So English is very important. But English is tough, you say. बहुत मुश्किल है English यार. नहीं, not really. I believe nothing is tough. मेरा belief है कि कुछ भी tough नहीं है. We find those things tough that we don't want to put our minds to. हम अगर वहाँ पर दिमाग ज़्यादा लगाना नहीं चाहते तो हम कहते हैं नहीं यार बहुत tough है, मुझे नहीं सीखना. We are amazing creatures that God has made. We have the ability that animals and machines don't have. So nothing is actually tough. You can do it. It may take time. ठीक है, मैं मानती हूँ किसी को जल्दी सीख कोई जल्दी सीख लेता है, कोई लेट सीखता है, लेकिन everybody can learn. We are the only creatures that have the ability to reason, the ability to think, the ability to discover, the ability to innovate, and the ability to invent, है ना? हम सोच सकते हैं, विचार कर सकते हैं, हम नई चीजें discover कर सकते हैं, हम नई चीजें बना सकते हैं, है कि नहीं? तो हमने देखा किसी जानवर को ऐसे करते हुए? नहीं ना?
लेकिन आप तोते को भी बहुत बार सिखाओगे तो वो भी सीख जाता है, तो आप क्यों नहीं सीख सकते हैं? जरूर सीख सकते हैं। आई नो दैट साइंटिस्ट हैव अमेजिंग ब्रेन्स बट मी टू। आप सोचते होंगे कभी कभी, हाँ साइंटिस्ट तो बहुत इंटेलिजेंट है, लेकिन मैं नहीं। हाँ आप भी, लेट मी टेल यू अ फ्यू फैक्ट्स एंड देन वी विल गेट डाउन टू लर्निंग इंग्लिश। ब्रेन के बारे में मैं आपको चार पांच चीजें बताती हूँ जिससे आप समझ लेंगे कि आपकी ब्रेन में भी कोई कमी नहीं है। यू कैन लर्न। योर ब्रेन जनरेट्स अबाउट 12 to 25 वॉट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। कितना हमारा ब्रेन इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है, क्या आपको पता था? कितना? 12 से 25 वॉट। उससे आप एक बल्ब, छोटा सा एक लो वोल्टेज एलईडी बल्ब भी चला सकते हैं, पता है क्या? सो नेक्स्ट, द ह्यूमन ब्रेन इज केपेबल ऑफ सॉल्विंग एंड कंप्यूटिंग प्रॉब्लम्स मच क्विकर देन ए कंप्यूटर। हम कई बार सोचते हैं यार कंप्यूटर कितना फास्ट कैलकुलेशन कर लेता है, इनफैक्ट हमारा ब्रेन इज ऑल्सो केपेबल ऑफ कंप्यूटिंग फास्टर देन ए कंप्यूटर। मैंने आपको लिंक्स इधर भी डाले हैं और लिंक्स डिस्क्रिप्शन में भी है, जिसमें आप क्लिक करके आप ये आर्टिकल्स पढ़ सकते हैं जिसमें ये बताया गया है इसके बारे में कि अबाउट योर ब्रेन, यू नो हाउ ऑसम एंड अमेजिंग योर ब्रेन इज। नाउ द स्लोवेस्ट स्पीड इंफॉर्मेशन पासिस अराउंड योर ब्रेन इज अप्रोक्सीमेटली 260 miles per hour। 260 mph के स्पीड से इंफॉर्मेशन आपके ब्रेन से पास होता है और ये सबसे स्लोएस्ट स्पीड है। कितना? 260 mph। आप सोच भी नहीं सकते है कि नहीं। There are 25 lakh यानी कि 25 lakh gigabytes of storage space in your brain। आपके ब्रेन में स्टोरेज स्पेस कितना है? जैसे आजकल हम सब चीज का स्टोरेज gigabytes, megabytes में ही देखते हैं, तो आपके ब्रेन का कितना स्टोरेज स्पेस है? 25 lakh gigabytes of storage space in your brain। और जो टॉप ऑफ द लाइन आईफोन में कितना है? 256 gigabytes। तो अगर आप सोचते हैं कि फोन आपके ब्रेन से ज्यादा फास्ट है तो आप समझ लीजिए और आपका क्या, आपका ब्रेन में स्पीड इंफॉर्मेशन कितने फास्ट जाता है, स्टोरेज स्पेस कितना है। आपके ब्रेन में कितने न्यूरॉन्स है? 100 billion न्यूरॉन्स। यू कांट इमेजिन। इट इज अबाउट द सेम एज द नंबर ऑफ स्टार्स इन द मिल्की वे गैलेक्सी। हमारा जो गैलेक्सी है मिल्की वे, उसमें जितने स्टार्स है ना उतने जो हम गिन भी नहीं सकते, इनफैक्ट उतने न्यूरॉन्स आपके ब्रेन में भी है। आप सोच सकते हो। तो अभी मैं आपको ये सब चीजें क्यों बता रही हूँ? मैं ये सब चीजें आपको बता रही हूँ एनकरेज करने के लिए, आपको प्रोत्साहित करने के लिए कि आप सीखिए सीखिए, डोंट गिव अप। इंग्लिश इज इजी टू लर्न, इट विल हेल्प यू अंडरस्टैंड लेसन्स बेटर। अगर आप स्टूडेंट हो तो आप अपने लेसन्स यू कैन अंडरस्टैंड देम बेटर। इट विल हेल्प यू टू रीड बेटर। अगर आपको पढ़ने का शौक है लेकिन आपको पढ़ना नहीं हो रहा है ठीक से, तो आप इंग्लिश अगर आप कंसेप्ट समझ जाएंगे तो आप पढ़ भी लेंगे जल्दी से। इट विल हेल्प यू एंजॉय व्हाट यू रीड। आप कब चीजें एंजॉय कर सकते हो? जब आप उसको समझ लेते हो, है कि नहीं? तो अगर आप इंग्लिश पढ़ना सीख गए तो आप अच्छे से समझ जाओगे, तो आप जो पढ़ रहे हो उसको आप उसका आप मजा भी ले सकते हो। इट विल हेल्प यू राइट बेटर। हम कई बार ईमेल्स लिखते हैं, फिर हम अपने अपना कभी कभी हम बुक्स लिखना चाहते हैं। अगर आप राइटर बनना चाहते हैं तो आपको राइटिंग तो आनी चाहिए, राइटिंग आने के लिए आपको इंग्लिश बोलना आना चाहिए, है कि नहीं? तो इट विल हेल्प यू राइट बेटर। देन इट विल हेल्प यू टू अंडरस्टैंड अदर्स बेटर। अभी आप कहीं बाहर गए और आपको किसी ने कुछ पूछा इंग्लिश में, सपोज कोई टूरिस्ट है हमारे कंट्री में आए, उन्होंने आपको कुछ पूछा और आप एम्बेरस हो गए, बोले यार मुझे तो इंग्लिश नहीं आता, लेकिन आप कैसे, आप अगर आपको इंग्लिश आती हो तो आप उनको समझ लेते थे, है कि नहीं? तो इसलिए आपको सीखना बहुत जरूरी है। ग्लोबलाइजेशन जितना हो रहा है उतना लोग हमें, हमारा इंटरेक्शन फॉरेन कंट्री से बढ़ रहा है। इट विल हेल्प यू टू लर्न मोर फ्रॉम ऑल अराउंड द वर्ल्ड थ्रू यूट्यूब और एनी अदर चैनल। इट विल हेल्प यू टू टीच अदर्स। जैसे अगर आप एक हाउसवाइफ हो और अगर आपको अच्छी इंग्लिश आ रही है बोलने के लिए, समझ पा रहे हो, तो आप अपने बच्चों का बुक्स खुद पढ़ के आप उनको समझा सकते हैं। आप उसमें आपका पैसा भी बचता है। यू डोंट हैव टू सेंड देम टू ट्यूशन। व्हेन यू नो इंग्लिश यू कैन लर्न, हेल्प योर चिल्ड्रन आल्सो टू लर्न। इट विल गिव यू एन एज ओवर कॉम्पिटिटर्स। जब आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं कॉम्पिटिशन बहुत है, अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है तो यू विल बी प्रेफर्ड ओवर अदर्स। इट विल ओपन अप मोर करियर अपॉर्चुनिटीज। जितना आपको इंग्लिश अच्छी आती है उतने आप ज्यादा फील्ड्स में अप्लाई भी कर सकते हैं। एंड यू विल बी प्रेफर्ड बाय एम्प्लॉयर्स। जिसकी इंग्लिश स्पीकिंग कैपेबिलिटी अच्छी है एम्प्लॉयर्स भी उनको प्रेफर करते हैं। तो डोंट गिव अप, कीप लर्निंग। सो दिस इज माई फर्स्ट वीडियो, इंट्रोडक्शन वीडियो ऑन लर्निंग इंग्लिश। मैं चाहती थी आपको एनकरेज करने के लिए। आप जब अभी तो आप एनकरेज हो गए हो, तो आप मेरे नेक्स्ट वीडियो में जाके स्टार्ट लर्निंग इंग्लिश। ओके, एंड लेट मी नो इफ देयर इज एनी डाउट इन योर माइंड, एनीथिंग यू वॉन्ट टू आस्क, एनीथिंग प्लीज लेट मी नो। एंड प्लीज सब्सक्राइब टू द चैनल एंड ऑल्सो क्लिक द नोटिफिकेशन बेल। तो जब भी मैं वीडियोज अपलोड करूंगी आपको मिल जाएगा। टेक केयर एंड गॉड ब्लेस।